सत श्री अकाल जी। आज मैं आपको सिर्फ 3 चीज़ें मिलाकर गला, नक और जुकाम की रेमेडी, जिससे हमारे गले की खराश, जुकाम और जो हमारे गले में जो सूजन आ जाती है उसको ठीक करने की रेमेडी बताने जा रही हूँ। सबसे पहले हमने अदरक लेना है। ये अदरक हमने अच्छी तरह से धो लिया है और इसको हमने अच्छी तरह साफ़ भी कर लिया है। अब इसको हम छोटा छोटा काटेंगे। और ये हमने ली है दालचीनी, और ये हमारे पास शहद, और हमने सबसे पहले ये अदरक है ना, ये इसको हमने छोटा छोटा काट लेना है। हमने सारे अदरक को 2 गठियाँ ली थी, इसको छोटा छोटा काट लिया है। अब इसको हमने ग्राइंडर में डाल देना है और इसको हमने आज ग्राइंड कर लेना है। ये हमने सारा जो अदरक था इसको हमने ग्राइंड अच्छी तरह से कर लिया है। अब हम इसको नितारेंगे, भून लेंगे, छान लेंगे। ये कपड़ा लिया है हमने कॉटन का, इसमें हमने इसको डाल देना है। अगर हम इसको चाय वाली पोनी से छानते हैं ना तो अच्छी तरह से इसका जूस नहीं निकलता। हमने इसको अच्छी तरह से देखना, हमारा जूस जो है ये अदरक का जूस है, ये निकल गया। इतना हमारा जूस जो है अदरक का ये मिक्स निकल गया। हमने अब इसको छोटे बर्तन में ऐसे डाल के फ्रिज में रख लो, जैसे भी रखना है आप इसको रख सकते हैं सेफ। और इसमें से हमने आप क्या करना है, इसमें रख लो, ये कांच के बर्तन में रख लो। ये 3 चीज़ें हमारी 3 रेमेडी तैयार हो गई है, 3 चीज़ें तैयार हो गई है। अब हमने इसमें एक छोटी कटोरी लेनी है, उसमें हमने आधा चम्मच दालचीनी, आधे से भी कम, बिल्कुल कम, इतना एक टाइम में लेना है। और आधा ही चमचा हमने शहद लेना है, ये देखो, और आधा ही चमचा हमने अदरक का रस लेना है। इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। ये मिक्स करके हमने इसको चाट के धीरे धीरे से हमने इसको मिला के, ऐसे पीना नहीं है। देखो, इसको हमने सिप करना धीरे धीरे, ये चिमचे में लेकर। ये छोटा बच्चा है तो उसको हमने ऐसे ही ऐसे उंगल से चिटा देना है। हमने भी ऐसे धीरे धीरे आराम से ऐसे इसको लेना है। और ऐसे हमने घुट नहीं भरने कि जल्दी जल्दी इसको पी जाए, नहीं, बहुत आराम से हमने इसको लेना है। इससे हमारे जो गले में जुकाम है, गले में सोजिश है, और हमारे जो दर्द भी होता है गले में, वो सूजन है, ये सब कुछ आराम से धीरे 2 बार, सोने के टाइम और सुबह 2 टाइम हमने इतना लेना है। चाट के लेना है, चाट के खाना है। तो इससे हमारा जो है गला, नक की जो ठीक हो जाता है, गला, नक। और फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी ये रेसिपी रेमेडी ये पसंद आए तो आपने सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और इसको लाइक करना है। ओके, थैंक यू।